अगर आपको भी ऐसे हैंगिंग प्लांट की ज़रूरत है जो फुल सनलाइट में भी अच्छी से ग्रो करे, तो आप अपने गार्डन में रियो प्लांट को ऐड कर सकते हैं। ये हैंगिंग प्लांटर्स में भी बहुत ब्यूटीफुल लगता है। इसे रूट डिवीजन से इजीली लगा सकते हैं। इसके सॉइल मिक्सचर के लिए 50% गार्डन सॉइल, 30% रिवर सैंड और 20% कंपोस्ट का यूज़ करें। ये एक हार्डी प्लांट है जो फुल सनलाइट में भी अच्छी से ग्रो करता है और इजीली मल्टीप्लाई होकर आपके लिए न्यू प्लांट तैयार कर देता है।